बात आ रही है। ओके, तो कल हम लोग पढ़ रहे थे कार्डियक ऑस्कल्टेशन। उसमें हम लोगों ने पढ़ा था S1 और S2 के फिजियोलॉजिकल साउंड्स कैसे जनरेट होते हैं, कौन से वॉल्व्स S1 क्रिएट करते हैं और कौन से वॉल्व S2 क्रिएट करते हैं। फिर हम लोग डिस्कस कर रहे थे स्प्लिटिंग। हम लोगों ने कल डिस्कस किया वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक फेज। जो वेंट्रिकल सिस्टोल होते हैं, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोलिक फेज में मिट्रल क्लोज और ट्राइकस्पिड क्लोज होते हैं। और जब तक सिस्टोलिक फेज चल रहा होता है, जैसे ही सिस्टोलिक फेज स्टार्ट होना होता है, मिट्रल और ट्राइकस्पिड क्लोज हो जाते हैं, साउंड 1 आता है। और जैसे ही डायस्टोलिक फेज शुरू होना होता है, स्टार्टिंग ऑफ द डायस्टोलिक ड्यूरेशन, तुरंत क्या होता है, पल्मोनरी क्लोज होते हैं, ऑर्टिक क्लोज होते हैं और वो दोनों ओपन हो जाते हैं। तो पल्मोनरी क्लोज होने से, ऑर्टिक क्लोज होने से साउंड 2 जनरेट होता है। तो स्टार्टिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल और स्टार्टिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर डायस्टोल, ये दोनों S1 और S2 के कॉज हैं। और इन्वॉल्वमेंट वॉल्व्स का था। आज हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। यहां तक समझ में आ गया था? थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और स्प्लिटिंग, साउंड स्प्लिटिंग को थोड़ा और ध्यान से पढ़ते हैं। हम लोग डिस्कस कर रहे थे कि कुछ लोगों में साउंड स्प्लिट नॉर्मल होता है और कुछ लोगों में पैथोलॉजिकल साउंड स्प्लिट होता है। साउंड स्प्लिट मतलब हो गया फिसलना, अलग हो जाना। स्प्लिट होना मतलब अलग होना, विभाजन होना। तो एक साउंड से दूसरा साउंड, एक ध्वनि से दूसरी ध्वनि विभाजित होकर अलग 2 ध्वनियां आने लगे, उसको हम लोग कहते हैं स्प्लिट। जैसे अगर हम लोग एक डायग्राम बनाएं कार्डियक साउंड्स के लिए, कुछ ऐसा एक डायग्राम बनाते हैं छोटा सा कार्डियक साउंड्स के लिए, और इसको हम लोग ड्यूरेशन में डिवाइड करें। सबसे पहले सिस्टोलिक ड्यूरेशन, उसके बाद डायस्टोलिक ड्यूरेशन। तो ये जो पॉइंट है, एक कार्डियक साइकिल मार्किंग है ये। यहाँ क्या होगा, वेंट्रिकुलर सिस्टोल। हम लोग सिर्फ वेंट्रिकुलर सिस्टोल और डायस्टोल देख रहे हैं क्योंकि साउंड जो है वेंट्रिकुलर सिस्टोल से ही होता है। तो सबसे पहले एक वेंट्रिकुलर सिस्टोल को मार्क कर लेते हैं। ये वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, स्टार्टिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। और वेंट्रिकुलर सिस्टोल में क्या होता है, कितने वॉल्व्स क्लोज होते हैं वेंट्रिकुलर सिस्टोल में? 2 वॉल्व्स क्लोज होते हैं। कौन कौन से? ट्राइकस्पिड एंड मिट्रल वॉल्व्स वेंट्रिकुलर सिस्टोल में। यहाँ मैं कार्डिया भी बना देता हूँ, आप लोगों को इजी हो जाएगा। याद रखने के लिए ये हो गया मिट्रल और ये हो गया ट्राइकस्पिड। और अगर वेंट्रिकल सिस्टोल करें तो ये दोनों वॉल्व्स को क्लोज हो जाना चाहिए। मतलब ये जब क्लोज होगा तो यहाँ से भी एक ध्वनि उत्पन्न होगी, और जब ये क्लोज होगा तो यहाँ से भी एक ध्वनि उत्पन्न होगी। मतलब 2 ध्वनियाँ उत्पन्न होंगी लेकिन एक साथ होंगी, तो लगता है कि एक ही है।
लेकिन इन रियलिटी कितनी है? 2 हैं। तो इन दोनों के अलग अलग समय पर अगर ये ध्वनियां उत्पन्न हो तो हमें स्प्लिट मिलेगा। जैसे नॉर्मली इसको हम 1 मान लेते हैं, ये क्या है? साउंड नंबर 1। लेकिन इन रियलिटी ये क्या है? ये डिवाइडेड है, अलग अलग है। ये T1 है और ये T2 है, सॉरी ये T1 है और ये M1 है, साउंड नंबर 1 और साउंड नंबर 2। और ये सिस्टोलिक फेज में है, ये सारे सिस्टोलिक फेज है। ये स्टार्टिंग ऑफ सिस्टोलिक फेज, जैसे ही सिस्टोल स्टार्ट होगा तुरंत ये क्लोज हो जाएंगे, और जैसे ही सिस्टोलिक का एंड पॉइंट होगा और डायस्टोलिक पीरियड शुरू होना होगा। जैसे अगर हम लोग एक बड़ा सा सिस्टोल टाइम जनरेट करें तो ये हो गया एक सिस्टोलिक पीरियड, और इसके आगे का जो पीरियड होगा उसको हम मान लेते हैं डायस्टोलिक पीरियड है। इसके बाद डायस्टोलिक पीरियड आ गया, ये डायस्टोलिक पीरियड हो गया, ये सिस्टोलिक पीरियड और ये हो गया डायस्टोलिक पीरियड, डायस्टोलिक ड्यूरेशन। अब क्या है कि सिस्टोलिक पीरियड जैसे ही स्टार्ट होता है तो T1 और M1 क्लोज होते हैं, साउंड जनरेट होता है 1 S1। लेकिन सिस्टोलिक पीरियड जैसे ही खत्म होता है बिल्कुल एंडिंग पॉइंट पर, उसके बाद क्या, और जैसे ही सिस्टोलिक पीरियड खत्म होगा तुरंत क्या शुरू होने वाला होगा? डायस्टोलिक पीरियड। और डायस्टोलिक पीरियड जैसे ही शुरू होने वाला होगा उससे कुछ ही सेकंड पहले क्या ओपन हो जाना चाहिए? वॉल्व दूसरे ओपन होने चाहिए, और ये वाले ओपन हो जाने चाहिए और दूसरे क्लोज हो जाएंगे। तो डायस्टोलिक पीरियड शुरू होने से कुछ सेकंड पहले ही कौन से वॉल्व ओपन होंगे? डायस्टोलिक पीरियड के ट्राइकस P पल्मोनरी जो वेंट्रिकुलर सिस्टोल है, तो वेंट्रिकुलर सिस्टोल में T1 और M1 क्लोज हुए थे, तो यहां T1 और M1 ओपन हो जाएंगे, लेकिन क्लोज कौन होगा? P पल्मोनरी और ऑर्टिक वॉल्व, क्योंकि डायस्टोलिक पीरियड शुरू होने वाला है। वेंट्रिकल्स डायस्टोल होंगे, उसमें ब्लड फिलिंग होगी, तो ब्लड फिल करने के लिए ये एट्रियम है, ये एट्रियम है, ये वेंट्रिकल्स हैं, ये वेंट्रिकल्स हैं, तो यहाँ से एक वॉल्व हो गया, ये दूसरा वॉल्व हो गया, फिर यहाँ से बाहर जाएगा और यहाँ से भी बाहर। तो वेंट्रिकल्स में ब्लड भरने के लिए जब ये डायस्टोल होंगे तो यहाँ से ब्लड आएगा, तो ये वाला ओपन हो जाएगा और ये वाला क्लोज हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ से ब्लड आएगा, क्योंकि ये डायस्टोल है, तो यहाँ से ब्लड आएगा और ये वाला क्लोज हो जाएगा। तो डायस्टोलिक ड्यूरेशन में कौन कौन से क्लोज हो जाएंगे? पल्मोनरी और ऑर्टिक। कौन कौन से पल्मोनरी और ऑर्टिक क्लोज हो जाएंगे? और क्लोज कब होंगे? डायस्टोलिक पीरियड शुरू होने से पहले या डायस्टोलिक पीरियड में? डायस्टोलिक पीरियड स्टार्ट होने से कुछ सेकंड पहले ही, क्योंकि जैसे ही ब्लड की फिलिंग स्टार्ट होनी होगी ये तुरंत क्लोज हो जाएंगे। तो अगर हम लोग इस पैराग्राफ पर देखें तो ये सिस्टोलिक पीरियड जैसे ही स्टार्ट हुआ था तुरंत T1 और M1 क्लोज हो गए, और जैसे ही सिस्टोलिक पीरियड खत्म होगा डायस्टोलिक शुरू होना होगा। इसी जंक्शन पर पल्मोनरी और ऑर्टिक
क्लोज हो जाएंगे, क्योंकि यहां से तुरंत डायस्टोलिक शुरू हो जाएगा। तो यहां से दूसरा जो साउंड है वो है पल्मोनरी और ऑर्टिक से रिलेटेड S2, इसको हम लोग क्या कहते हैं, S2। और इसमें कितने वॉल्स इन्वॉल्व है, 2, मतलब यहां भी 2 ध्वनियां उत्पन्न हो रही होंगी, इसको भी हम लोग डिवाइड कर सकते हैं। ये कौन कौन से हैं, P2 A2, P2 A2। और ये पूरा ड्यूरेशन जो है, ये पूरा का पूरा ड्यूरेशन सिस्टोलिक फेज का ड्यूरेशन है। डायस्टोलिक फेज से कुछ सेकंड पहले ही ये भी क्लोज हो गया और ये ओपन हो गए, और फिर ये क्लोज रहेंगे और उतनी देर तक डायस्टोलिक पीरियड चलता रहेगा, और जितनी देर तक डायस्टोलिक पीरियड चलेगा ये क्लोज ही रहेंगे, और उसके बाद ये साउंड आ जाएगा। तो ये दोनों हैं साउंड्स। इसमें होते हैं स्प्लिट। अब स्प्लिट क्या है, पल्मोनरी वॉल्व और ऑर्टिक वॉल्व। पल्मोनरी वॉल्व में पल्मोनरी वॉल्व्स क्लोज हो जाएं, और जब वेंट्रिकल्स फिर से सिस्टोल होंगे, अब ये हो गया डायस्टोलिक पीरियड, फिर इसके बाद वेंट्रिकल्स जब फिर से सिस्टोल होंगे, वेंट्रिकल्स फिर से जब सिस्टोल होंगे तो क्या होगा, T1 और M1 जब सिस्टोल होगा तो T1 और M1 फिर से क्लोज हो जाएंगे, और P2 और A2 फिर से ओपन हो जाएंगे। ये क्लियर हुआ कॉन्सेप्ट? ओके, तो आगे की कहानी ये है कि स्प्लिट जो है वो S2 में ही ज्यादा मिलता है। जो साउंड स्प्लिट है वो S2 में ज्यादा मिलता है। क्यों ज्यादा मिलता है? क्योंकि जब ये कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, ध्यान से सुनना, जब ये कॉन्स्ट्रिक्ट करते हैं तो यहाँ से ब्लड चला जाता है और फिर ये क्लोज हो जाते हैं। जैसे यहाँ प्रेशर कम होता है, डायस्टोलिक पीरियड शुरू होना होता है, वैसे ही इधर भी होता है। लेकिन अब है क्या प्रॉब्लम कि एक वॉल्व यहाँ हो और एक वॉल्व ये हो। अब दोनों अगर साथ में ओपन और क्लोज हो रहे हो तब तो ठीक है, लेकिन अगर सोचो एक वॉल्व ये है, एक वॉल्व ये है, ये दोनों लीफलेट्स हैं, तो अगर ये ऐसे कुछ हो रहे हो तो ठीक है, लेकिन अगर ये ऐसे हो, ये साथ में क्लोज हो रहे हैं, ये साथ में क्लोज नहीं है। अब साथ में क्लोज होने ना होने के पीछे कारण क्या हो सकते हैं? जो जनरली जिन लोगों में फिजियोलॉजिकल मिलता है उनमें क्या क्या होता है, उनमें 2 कारण रहते हैं। एक क्या है कि जो लेफ्ट वेंट्रिकल है ये क्या है, ज्यादा थिक है, राइट वेंट्रिकल से भी ज्यादा थिक है। मतलब क्या है, ये स्ट्रॉन्ग चेंबर है। लेफ्ट वेंट्रिकल क्या है, स्ट्रॉन्ग चेंबर है, और ये उतना स्ट्रॉन्ग नहीं है जितना लेफ्ट वेंट्रिकल है। राइट वेंट्रिकल, ये क्या है, राइट वेंट्रिकल, और ये है लेफ्ट वेंट्रिकल। तो होता क्या है कि जब सिस्टोल शुरू होता है और यहां से ब्लड पंप करना होता है, तो दोनों शुरू तो एक साथ ही होते हैं, सिस्टोलिक पीरियड, लेकिन लेफ्ट वेंट्रिकल के ज्यादा स्ट्रांग होने के कारण, ज्यादा स्ट्रांग पंप होने के कारण, जो जितना भी ब्लड इसमें है ये वाला अपना ब्लड जल्दी खाली कर ले जाता है, क्योंकि ये ज्यादा स्ट्रांग है, ज्यादा स्ट्रांग मसल्स इनके पास है, तो इसके पास का ब्लड जल्दी खाली हो जाता है।
और जो यहाँ लेफ्ट और जो राइट वेंट्रिकल है इसके पास का ब्लड जल्दी खाली नहीं हो पाता। क्यों? क्योंकि इसकी मसल इतनी स्ट्रांग नहीं है। समझ में आ रही है बात? तो ये वाला जब तक खाली नहीं होता है तब तक यहाँ पंप होता रहता है। वो भले ही कुछ सेकेंड्स का ही अंतर है, लेकिन दोनों में जो एक स्प्लिट है वो जनरेट हो जाता है, उसकी उत्पत्ति हो जाती है, स्प्लिटिंग की, टाइम डिफरेंस की। तो पहला सबसे कारण क्या है? लेफ्ट वेंट्रिकल। जो लेफ्ट वेंट्रिकल वो क्या है? स्ट्रॉन्गर चैम्बर है। अब इससे क्या हो जाता है, जो ब्लड यहां का है वो मोर रैपिडली इजेक्शन होता है। इजेक्टेड जो ब्लड है यहाँ वो इजेक्ट मोर, बहुत तेज इजेक्शन होता है यहाँ से, और जो राइट वेंट्रिकल है वहां से इजेक्शन स्लो होता है। तो दोनों की जो टाइमिंग है वो मिसमैच हो जाती है, और ये वाला वॉल्व जैसे यहाँ का ब्लड खाली हो जाएगा ये वॉल्व पहले बंद हो जाएगा, और ये वाला वॉल्व को बंद होने में समय लगेगा। तो स्प्लिट हो जाएगा, नहीं होगा साउंड। स्प्लिट हो जाएगा। दूसरा कारण क्या है कि जो राइट वेंट्रिकल है ये कहां ब्लड देता है? लंग्स को, वेन्स में, वेनस सिस्टम में ब्लड फेंकता है राइट वेंट्रिकल। और यहां का प्रेशर कितना रहता है वेन्स का? मैंने कल बताया था 15 से लगभग 25 mmHg के बीच में वेनस एरिया का। और ऑर्टा का प्रेशर कितना रहता है नॉर्मली? कितना रहता है ऑर्टा का प्रेशर नॉर्मली? आर्टरी में कितना प्रेशर रहता है भाई ब्लड जब फेंक रहा होता है? 80 नॉर्मली। पेरिफेरल जो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर है उसकी बात कर रहा हूं, 80 नॉर्मली। तो यहां कितना ब्लड प्रेशर रहता है? 80। अब क्या है, ध्यान से सुनना, जैसे यहां का कॉन्ट्रैक्शन हो गया, यहां का कॉन्ट्रैक्शन हो गया, ब्लड दोनों में चला गया, लेकिन अगर एक जो ये ऑर्टिक वाल्व है, ये ऑर्टिक वाल्व है, और इनकी ओपनिंग कहां होती है? आउटसाइड ओपनिंग है। और ये क्या है? ऑर्टिक वाल्व है, और ये पल्मोनरी, इनकी भी ओपनिंग आउटसाइड है, आउटसाइड ओपनिंग है। ब्लड यहां से पंप हो गया नॉर्मली, यहां से ब्लड सिस्टोलिक पीरियड से ब्लड पंप हो गया। ये ऑर्टिक है और ये पल्मोनरी है, तो ये वेनस सिस्टम में ब्लड यहां से जाता है राइट वेंट्रिकल से, और यहां से आर्टीरियल सिस्टम में जाता है। वेनस सिस्टम का ब्लड प्रेशर हम लोग ले लेते हैं 20 mmHg, और यहां का है 80 mmHg। अब दोनों में एक साथ ही ब्लड पंप हो जाए, टाइम ड्यूरेशन ब्लड पंप होने का इन दोनों वॉल्व्स के ओपन होने का सेम ही है, लेकिन जैसे ही यहाँ के मसल्स काम करना बंद कर देंगे, अपना सिस्टोल कॉन्ट्रैक्शन खत्म करेंगे, क्योंकि अब डायस्टोलिक फेज शुरू होगा, तो होगा क्या? जो यहाँ का ब्लड है, जो यहाँ का प्रेशर है, ये क्या करता है? ये बैकवर्ड प्रेशर जनरेट करता है किनके ऊपर? वॉल्व्स के ऊपर। जैसे ही उधर से प्रेस करना, जैसे ये जो ब्लड जा रहा है ये बंद हो जाएगा, ब्लड जाना, ये यहां से ब्लड जाना बंद हो जाएगा, तो जो यहां का प्रेशर है ये डोमिनेट करता है फिर। और इन दोनों में अगर कोरिलेट किया जाए तो सबसे ज्यादा ताकत किसके पास है? ऑर्टिक वॉल्व के पास है या पल्मोनरी वॉल्व के पास है? सॉरी, वॉल्व नहीं, आप ये कह सकते हैं, 1 मिनट, क्वेश्चन इज रॉन्ग। क्वेश्चन ये होना चाहिए कि सबसे ज्यादा प्रेशर बाहर से वॉल्व पर कौन से वॉल्व पे लग रहा है? ऑर्टिक वॉल्व पे। तो जैसे ही सिस्टोलिक टाइमिंग खत्म होगा,
यहाँ 4 गुना ज़्यादा, 3 गुना ज़्यादा प्रेशर है बाहर से इस वॉल्व को बंद करने के लिए, और यहाँ 20 mmHg का प्रेशर है, यहाँ 80 mmHg का प्रेशर है। तो क्योंकि यहाँ बहुत ही स्ट्रांग प्रेशर है, तो अगर इन दोनों में डिफरेंस देखा जाए तो ऑर्टिक वॉल्व को क्लोज करने के लिए 3 गुना ज़्यादा ताकत लगाई जा रही है, 3 गुना ज़्यादा इंटेंसिटी लगाई जा रही है। तो सबसे पहले अगर दोनों में कोरिलेट करें तो सबसे पहले कौन सा वॉल्व बंद होना चाहिए? एओरेटिक वॉल्व। तो एओरेटिक वॉल्व का पहले बंद हो जाने का कारण, दूसरा कारण ये भी है कि जो एक्सटर्नल प्रेशर है, जो आउटर प्रेशर है, वो ज्यादा होता है ऑर्टा में, और वेनस सिस्टम में उतना प्रेशर नहीं होता है कि उतना तेज बंद कर पाए जितना ऑर्टा बंद कर सकता है। समझ में आ रहा है? तो स्प्लिट का दूसरा कारण ये भी है, जो फंक्शनल स्प्लिट होता है, जो फिजियोलॉजिकल स्प्लिट है। समझ में आ रहा है? या बहुत सारे लोगों में इससे ये भी गेस कर सकते हो कि मान लो किसी का 80 mmHg पर स्प्लिट नहीं आना चाहिए, लेकिन अगर पेरिफेरल जो रेजिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा बढ़े, तो यहाँ से ब्लड का दबाव, अगर ये 80 की जगह 100 रहे किसी का डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर,